भारत में वॉल्केनोज, जी हाँ, एक नहीं, दो नहीं, पूरे 8 हैं, जिसमें से एक है एक्टिव वॉल्केनो और दूसरा है डोरमेंट। ये दोनों अंडमान सागर, बंगाल की खाड़ी में स्थित अलग-अलग ज्वालामुखी द्वीप हैं, जो यूनियन टेरिटरी अंडमान और निकोबार आइलैंड के अंतर्गत आते हैं, और बाकी के 6 हैं एक्सटिंक्ट, जो भारत के अलग-अलग हिस्सों में पाए जाते हैं। ज्वालामुखियों को सक्रिय, एक्टिव, सुप्त, डोरमेंट और विलुप्त एक्सटिंक्ट के रूप में बांटा गया है। एक्टिव वॉल्केनो वो हैं जो कभी भी फट सकते हैं। डोरमेंट वॉल्केनो हजारों वर्षों तक भी निद्रालु रह सकते हैं और फिर अचानक फूट पड़ते हैं। उन्हें कम नहीं समझना चाहिए। एक्सटिंक्ट वॉल्केनो वह हैं जिसमें मैग्मा, पिघली हुई चट्टान की कोई आपूर्ति नहीं होती है और इनका फटने का कोई डर नहीं होता है। भारत के वॉल्केनोज देखने से पहले वीडियो को जरूर लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।